प्लीज़ इसके लिए आप लोग बुरा मत मानना, मैंने आप लोगों का हैक डाला है, ठीक है? तो फिर इस बात का ज़्यादा बुरा मत मानना प्लीज़, ठीक है? प्लीज़ ज़्यादा बुरा मत मानना। अगर इस वीडियो को आप लोग देख रहे हो तो तुम्हारा हैक डाला तो है, पर ये नहीं बताया है किसी को कि उसको कहाँ से डाउनलोड करना है, क्या करना है, कैसे करना है, क्या प्रोसेस, ये मैंने नहीं बताया, ठीक है? तो फिर तुम्हारा गेम अब लॉस में नहीं जाएगा, ठीक है? तो डाउनलोडिंग प्रोसेस नहीं बताया, ठीक है? फ्रैग वालों, फ्रैग प्रो, यार तुम्हारा नाम इतना हार्ड है, फ्रैग ही आ जाता है, ठीक है ना? तो बाय फ्रैग।